बारिश के मौसम में उड़ते हुए एरोप्लेन पर बिजली गिर जाए तो क्या होगा? प्लेन में आग लग जाएगी या प्लेन बच जाएगा? चलिए जानते हैं। हवाई सफर में ऐसी सिचुएशन तो आती ही रहती है। प्लेन को कई बार आंधी तूफान और तेज बारिश से भी गुजरना पड़ता है। तो उस सिचुएशन में बिजली गिरने का भी डर होता है। बिजली का तापमान लगभग 29,726 सेल्सियस होता है, जो कि सूरज की सतह से 5 गुना ज़्यादा है और इसकी चपेट में आने से पानी तक वाष्पित हो जाता है। पर दोस्तों, बिजली के गिरने से प्लेन को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि प्लेन की बाहरी सतह एल्युमिनियम की बनी होती है। एल्युमिनियम बिजली का अच्छा कंडक्टर है। मान लीजिए प्लेन पर बिजली गिरती है तो वो ऊपरी सतह से टकराकर निकल जाएगी। इससे अंदर बैठे पैसेंजर को कोई नुकसान नहीं होगा, ना ही प्लेन को।